तो आज हम क्या करेंगे कि जो बाइक है उसका लाइव क्रैश टेस्ट करेंगे आप लोगों के सामने, और वो भी हमारे इस ट्रक के साथ में। दोस्तों ये जो है फुल साइज का ट्रक है, काफी ज्यादा पावरफुल है, और आज ट्रक जो है वो जाकर के ठुकेगा इस बाइक के अंदर। तो गाइस अब जो है सब कुछ रेडी है, यहाँ पर ट्रक और बाइक आमने सामने खड़े हैं। अब बारी है तो सिर्फ और सिर्फ टक्कर होने की। गाइस प्लीज बस आपका थोड़ा सा प्यार दीजिए लाइक के रूप में और चैनल को सब्सक्राइब करने के रूप में। सब लोग सब्सक्राइब कर लो, फटाफट से शुरू करते हैं। तो गाइस यहाँ पर हम बाइक से लगभग 101 फीट जो है पीछे आ चुके हैं, और अब जो है फर्स्ट गियर डालते हैं। ठीक है भाई, चलते हैं, स्पीड बनाते हैं ट्रिप की। और एक गड्ढा है यहाँ पे,